फ्रेंड्स, बीसी फार्मासिस्ट बेबी चैनल पर आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है बेनाड्रिल कफ सिरप। तो फ्रेंड्स, अक्सर ठंडा गर्म मौसम होने पर लोगों को खांसी आने की प्रॉब्लम होती है। इसके साथ साथ एलर्जी जैसे कि नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, नाक में जमाव, छींक आना, जकड़न और गले में खराश की प्रॉब्लम होती है। तो इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करता है बेनाड्रिल कफ सिरप। बेनाड्रिल कफ सिरप की पूरी जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल बीसी फार्मासिस्ट बेबी पर क्लिक करें और वीडियो को पूरा देखें। इससे आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल बीसी फार्मासिस्ट बेबी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।